दिन हनुमान जी हिमालय की गुफाओं में ध्यान कर रहे थे। तभी एक घायल पक्षी उनके पास गिरा। हनुमान जी ने अपनी पूंछ से उसकी मरहम पट्टी की और उसे भोजन दिया। पक्षी बोला, मेरे पंख एक दुष्ट राक्षस ने तोड़े हैं। यह सुनते ही हनुमान जी ने अपनी गदा उठाई और उस राक्षस की ओर उड़ चले। राक्षस पहाड़ के पीछे छिपा था, पर हनुमान जी की गर्जना से धरती कांप उठी। उन्होंने राक्षस को पकड़कर दंड दिया और पक्षी के पंख फिर से ठीक कर दिए। जब पक्षी उड़ने लगा तो आसमान में पुष्प वर्षा होने लगी। देवताओं ने कहा, जो दूसरों की सेवा करता है वही सच्चा वीर है। लेकिन हनुमान जी मुस्कुराए और बोले, मैं तो श्री राम का सेवक हूँ, फिर भी मुझे कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता।